हैमस्टर कॉम्बैट में आज 28 जून का जो डेली साइपर कोड है वो है स्टेबल, STABLE। इसको आप लोगों ने किस तरह एंटर करना है? सबसे पहले आप लोगों ने एस के लिए 3 मरतबा डॉट, फिर टी के लिए 1 मरतबा डैश, फिर ए के लिए डॉट और डैश, फिर बी के लिए डैश और 3 मरतबा डॉट, फिर एल के लिए डॉट और डैश और 2 मरतबा डॉट, और ई के लिए सिंगल डॉट। ये हो गया आज 28 जून का डेली साइपर कोड। इस तरीके से आप लोगों ने इसको एंटर करना है और आप लोगों ने हासिल करना है 1 मिलियन कॉइन्स बिल्कुल फ्री में।